भाई पहले वीडियो में फोन की कंडीशन देखो। ये इन्फिनिक्स फोन ट्रैक्टर के नीचे आ गया था और डिस्प्ले की हालत देख के लग रहा था फोन ने ट्रैक्टर से पंगा ले लिया था। डिस्प्ले पूरी टूट चुकी थी। देख के लगा बस भाई अब इसका गेम ओवर। लेकिन अब जरा आफ्टर कंडीशन देखो। न्यू डिस्प्ले लगाई और फोन को फिर से एकदम न्यू जैसा कर दिया। जो फोन थोड़ी देर पहले ट्रैक्टर के नीचे था, अब देखने में लग रहा है जैसे कुछ हुआ ही नहीं। आपके फोन की भी डिस्प्ले टूट गई है या कोई और प्रॉब्लम है तो टेंशन मत लो, मोबाइल हाउस खाग विजिट जरूर करो अपना फोन रिपेयर करवाने के लिए।